हाय एवरीवन, मैं मालती हूँ और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं तुलसी का काढ़ा बनाने जा रही हूँ जो हम ठंड में पी सकते हैं और एनर्जी को बढ़ाता है और हमारी इम्यूनिटी बूस्ट करता है। और सब बच्चे भी पीते हैं और बड़े भी पीते हैं, सभी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है ये। तो ठंड में ज़रूर पीना चाहिए। और अभी कोरोना का समय चल रहा है तो कोरोना के समय में तो ज़रूर पीना चाहिए इसको। तो रोज़ हम सवेरे एक बार पिएँ, एक बार रात को पिएँ तो हमारे लिए बहुत ही अच्छा है और इसे आप भी ट्राई करिएगा। तो चले बनाते हैं। अब इसमें 1 पिंच लौंग डालें, ये इतना त्रिकोटा चूर्ण डालें, 1 पिंच त्रिकोटा चूर्ण डालें, इतना ही थोड़ा अजवाइन डालें और इतनी दालचीनी डालें, 2 पिंच दालचीनी डालें। दालचीनी पाउडर या दालचीनी का आप 1 इंच का टुकड़ा भी डाल सकते हैं। फिर इसमें हम डालेंगे 10 से 12 तुलसी पत्ती। थोड़ा सा इसको मिस लेंगे हाथ से, थोड़ा सा मिस लेंगे इसको हाथ से, ये ऐसा। आप अजवाइन पीस के भी डाल सकते हैं या खड़ी भी डाल सकते हैं। अजवाइन पीस के फिर ज़्यादा चिरकी लगती तो बच्चे लोग नहीं पीते हैं, इसलिए इसको खड़ी भी डाल सकते हैं। 1 पिंच हम काली मिर्च डालेंगे जिससे कि थोड़ा चटपटा लगे बच्चों को। अब हम इसमें बॉइल वाटर डालेंगे, उबला हुआ पानी डालेंगे इसके अंदर, पूरा गिलास भर के डालेंगे। अब इसको हम 5 मिनट के लिए ढक के रख देंगे और फिर इसको छान के सभी बच्चों को और हम भी पियेंगे। ये हमारा एनर्जी वाटर तैयार हो गया है। अब मैं इसको कप में डालूंगी, फिर सब बच्चों को दूंगी। छान लेंगे इसको, छान के और फिर देंगे बच्चों को। हाँ, आपको भी देंगे, आपका भी दे रही हूँ मैं ना। अब ले चलो, अपन पीते हैं। हाँ चलो, अब मैं बाहर लेके जा रही हूँ। हम धूप में गार्डन में बैठ के पियेंगे और सब बच्चे भी पियेंगे। आ जाओ सब बच्चे लोग, चलो आओ, अपन पियेंगे। आओ इधर, चलो आओ, अपनी अपनी चेयर लेके आओ। यहाँ बैठो इराइल, यहाँ लकड़ी फेंको, उधर लकड़ी फेंको पहले। मैं चेयर लेके आ रही आपकी। हैं, इनको बताओ, अभी हाथ नहीं लगाएगा कोई। सिप सिप करके धीरे धीरे पीना, ठंडा करके, है ना। दिखाओ, बताओ क्या पी रहे हैं। अभी चेस करेंगे, अभी चेस करेंगे। यहाँ रख के हाय बोलो, हाय बोलो, हाय करो। अभी रुको, अभी रुको, अभी रुको, यहाँ रखो। हाय बोलो, हाय बोलो। अभी रुको, सब लोग पियेंगे अभी। हैं, हाँ अभी रुक जाओ। लो इराइल, ये मेरा बेटी का बेटा है, ये मेरी ग्रैंड डॉटर है बड़ी वाली। ये वीडियो बना रही है, मेरी ग्रैंड डॉटर है, मेरी वीडियो बनाती है ना। चलो चेस करो सब लोग, पी के बताओ सबको। हाँ पियो बस। अब यहाँ रख दो कप। अब हाय बोलो। आपका नाम क्या है बताओ। हमारा बोलो, हमारा बोलो, हमारा नाम बताओ सबको। हाँ फ्लावर लगे। आपका नाम बता दो पहले। हमारा बोलो। हमारा सैनी। ये मेरा ग्रैंड सन है, बेटी का बेटा। इसने भी एक चैनल बनाया हुआ है। मैंने जैसे ही बनाया वैसे ही इसने भी एक चैनल बनाया और बोला कि मेरे को सब लोग देखेंगे, तो इसको बहुत इंटरेस्ट है चैनल में। तो ये भी अभी वीडियो बना रहे हैं, है ना। तो आप राइल्स वर्ल्ड का चैनल है इसका, इस नाम से, तो आप देखिएगा यूट्यूब पे।